નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીના પાંઠ પાંચના સાધે સોલ્યુશનની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું જો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબ્સ્ક્રાઇબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખે તેમાં પહેલો કબીર સાંઈ કી से कितना मांगते हैं कभी साई से इतना मांगते हैं जितना उनके परिवार के निर्वाह के लिए आवश्यक है उनके परिवार में कोई भूखा न रहे और दरवाजे पर आया हुआ कोई साधु फकीर भी भूखा न जाए बीजो बिना सोचे कार्य करने से क्या होता है बिना सोचे कार्य करने से हमारा काम बिगड़ जाता है और हमें पछताने की बारी आती है इतना ही नहीं काम तो बिगड़ता ही है साथ ही हमारी हाँसी के पात्र बनते हैं चंदन और भुजंग के उदाहरण द्वारा रहीम क्या करते हैं? चंदन और भुजंग के उदाहरण के द्वारा जी कहना चाहते हैं कि उत्तम प्रकृति वाला व्यक्ति बुरे ख्याति से संगत में रहकर भी उनसे प्रभावित नहीं होता जिस तरह चंदन के पेड़ पर जहरीला सांप लिपटा हुआ रहता है फिर भी सांप का विषय ચંદન કે વૃક્ષ તેમાં તમારો મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને સેન્ડ ઓટીપી આપ્યા બાદ પેજ ખુલશે આ પેજ પર એક્ઝામ પેપર જઈ એકમ કસોટીના પેપરો જોવા મળશે ત્યારબાદ આ પેજ ખોલતા તમને દરેક ધોરણો જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કર્યા બાદ તમને તેમના વિષયો જોવા મળશે કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કર્યા બાદ તેમના પાઠ જોવા મળશે અને કોઈ પણ પાઠ પર ક્લિક કરતા પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વ પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સ્વાધ્યાય પોથીના સોલ્યુશનો જોવા મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા तो रहीम बड़े लोगों की क्या विशेषता बताते हैं? तो जवाब अवश्य रहीम कहते हैं कि बड़े लोग कभी भी अपने मुंह से अपनी बड़ाई नहीं करते जिस तरह हीरा बहुत कीमती है पर वह अपनी कीमती स्वयं कभी नहीं बताता उसी तरह बड़े लोग खुद कभी अपनी प्रशंसा नहीं करते पांचवा। तुलसीदास किसके घर नहीं जाना चाहते तुलसीदास कहते हैं कि जिस घर में लोग हमें आया हुआ देखकर आनंदित न हो हमें देखकर जिनके आंखें में स्नेह की चमक पैदा न हो उनके घर सोने की वर्षा हो रही हो मतलब कि वह बहुत ज्यादा धनवान हो फिर भी नहीं जाना चाहिए प्रश्न बे इस इकाई में से आप कौन से सदगुण ग्रहण करेंगे इस इकाई में दोहों में कबीर रहीम और तुलसीदास जी ने बहुत सारी जीवन के काम आने वाली जीवन संवार वाली बातें बनाई है प्रस्तुत दोहों में दिए गए संतोष समानता परिश्रम प्रेम आदि सद्गुणों को हम ग्रहण करेंगे प्रश्न त्रन निम्नलिखित जवाब मिले ऐसी पहेलिया का निर्माण करें पहलू तोता प्यारा हरा रंग है मेरा अमृत मिर्ची प्यारा खुराक मेरा नाम सबका मैं ले सकता बोलो ये क्या है नाम मेरा तोता बीजू पतंग रंग में रंगी प्यारी में डोरी के संग आसमान को छू लू उसे उड़कर संभलना है जरूरी यह सबको मैं सिखाती बोलो मैं कौन जवाब आवशे पतंग त्रिजो चिड़िया चीची करते आंगन भर देती कभी यहाँ तो कभी वहाँ सबकी प्यारी सबकी दुलारी बोलो मैं कौन जवाब आसे चिड़िया थैंक यू